आप देख रहे हैं इडियोटिक टीवी और आज हम करने वाले हैं कैसे खराब हो रही है भाई। चलो तो यही बना लेते हैं। ठीक है। सॉरी यार, सॉरी यार, जुकाम बड़ी हो रही थी यार। ये कोई तरीके थोड़ी है यार, ये क्या है ये? अरे यार क्या दे दिया ये? अरे यार नाक जुकाम बड़ी हो रही है यार। ले जाओ तुम, साथ में ले जाओ ना इसको। तुम ले जाओ यार। अरे तुम लेके जाओ यार, तुम्हारे ऊपर आके गिरा है। अरे नाटक कर रहे हो। कह रहा हूँ ले जाओ तुम साथ में। तुम लेके जाओ यार। तो लेके जाओ ना। अरे यार ये क्या हो गया? अबे ये क्या हो गया? साफ कौन करेगा? जुकाम हो रही, सॉरी यार। दवाई अबे दवाई जुकाम हो रही है यार। क्यों? सॉरी यार। सॉरी भाई, सॉरी भाई, सॉरी यार। और लगा सॉरी यार, सॉरी यार, सॉरी। सॉरी यार, सॉरी भैया यार, जुकाम हो रही थी यार। तो इतनी बड़ी जुकाम कैसे हो गई मुझे यार, मुझे खुद को नहीं पता। सॉरी भैया, सॉरी भैया। अरे वो जुकाम हो रही थी यार, सॉरी यार। जुकाम हो गई यार, सॉरी भैया। अरे जुकाम हो गई, क्या कर यार मुंह पर करोगे तो यार, जुकाम होएगी जब तो आएगी। समझदार लग रहा है भैया। Oh no! सोरिया जुकाम हो रहा है। जुकाम नहीं यार भाई, यार जी मजाक अच्छी नहीं लगती मेरे को, ना पसंद है मेरे को ना। भाई ठंडा है लेकिन देखो सही। वो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जी मजाक। चलो सोरिया, चलो कोई बात नहीं। भाई सुनो, एक हम वीडियो बनाए थे यूट्यूब चैनल से आए, बोला कैमरा सामने मजाक करा है, बुरा बना। कोई दिक्कत नहीं, तो कैमरे की तरफ देख के एक बार आए कर दो। कैमरा बोला भैया को बुरा नहीं लगा। थैंक यू। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ऊपर ये यहाँ वो बटन जा रहा है, यहाँ पे सब्सक्राइब करना, क्या करना ही ऊपर सब्सक्राइब।